रिजर्वॉयर मिल जाएगा और खास बात इसकी रहने वाली है पीटी ऑपरेटेड ये पंप रहने वाला है। रियर वर्किंग लाइट्स वगैरह सब कुछ देखने को मिल जाती हैं। एस सीरीज का 4087 सीसी का 4 सिलेंडर इंजन आता है जो कि 255 एनएम की टॉर्क निकालता है और 5 साल की वारंटी मिल जाती है। शटल ड्राइव शिफ्टर मिल जाता है, हाई मीडियम लो मिल जाता है, 4x4 के लिए लीवर, पार्किंग ब्रेक और इंडिपेंडेंट पीटीओ क्लच मिल जाता है। बढ़िया आरामदायक सीट मिल जाती है। गाड़ियों जैसे कंट्रोल लीवर्स मिल जाते हैं। सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है। 2000 आरपीएम की रेटिंग आती है, बट पीटीओ आप लोगों के लिए 1400 आरपीएम से ही शुरू हो जाता है चलना। हैंडरेस्ट मिल जाती है, कंट्रोलिंग लीवर्स मिल जाते हैं। 4 स्पीड का गियरबॉक्स इस साइड में मिल जाता है। बाकी यहाँ पे आप लोगों को डिफरेंशियल लॉक भी मिलता है। पूरे एग्रीकल्चर के लिए भी काम में ले सकते हो कि इसमें सारे सेटिंग्स मिल जाती हैं। सीट भी मिलती है कुशन वाली। बाकी इसका डिटेल रिव्यू मेरे चैनल पर देखने को मिल जाएगा, तो वहाँ जाके आप लोग देख सकते हो।